Hello, my dear students of Growing Soul Kids Gurukul. Hope you all are doing well and safe at your home. My dear students, so it's time for our class. All of you get ready for your studies. Our today's schedule: Class Prep 2, Subject English, Phonic sound of G and H. My dear students, how are you? Good. I am also fine. So my dear students, कैसे हैं आप सब लोग? अच्छे हैं ना? मैं भी बहुत अच्छी हूँ. और मुझे याद कर रहे हैं बेटा आप लोग? यस, मैं भी आप लोगों को बहुत याद कर रही हूँ, बहुत मिस कर रही हूँ मैं आप लोगों को. ओके? चलिए बेटा, पर कोई बात नहीं, हम लोग ऐसे वीडियो पे मिल लेते हैं ना आप लोगों से, वीडियो क्लास के. यस, ओके. तो चलिए अब हम लोग क्या स्टार्ट करेंगे? अपनी पढ़ाई. ओके बेटा, नाउ दिस इज स्टडी टाइम ना. ये अब आप लोग को कौन सा टाइम है? स्टडी टाइम. अब आप लोग क्या करेंगे? पढ़ाई करेंगे. और आज हमारा सब्जेक्ट कौन सा है? यस, इंग्लिश. टुडे विच सब्जेक्ट? इंग्लिश. एंड विच टॉपिक? टॉपिक कौन सा है आज हमारा? फोनिक साउंड ऑफ जी एंड एच. आज मैं आपको दो लेटर्स के फोनिक साउंड कराऊंगी, जी का भी और एच का भी. ओके? एफ तक तो हम लोगों ने फोनिक साउंड कर लिया ना. लास्ट वीडियो में मैंने आपको कौन सा फोनिक साउंड कराया था? एफ का. तो आज हम लोग किसका फोनिक साउंड करेंगे? जी का और एच का. ओके? आज मैं आपको दो लेटर के फोनिक साउंड कराऊंगी. यस, जी का फोनिक साउंड क्या था? ग. ओके? जी का फोनिक साउंड क्या होता है? ग. जी का फोनिक साउंड क्या हुआ? ग. क्या हुआ? ग. ओके? अब चलिए स्टार्ट करें. नाउ टेक आउट योर पेंसिल एंड नोटबुक. फटाफट से अपनी पेंसिल एंड नोटबुक निकाल लीजिए बेटा. यस, निकाल लिया. अब स्टार्ट करें. चलिए पहले मैं आपको किसका फोनिक साउंड कराऊंगी? जी का. ठीक है? पहले हम किसका फोनिक साउंड करेंगे? जी का. ओके? चलिए स्टार्ट करते हैं. पर जी आई आर. यस, एल. लिख लिया बेटा? जी आई आर एल. क्या बना ये? गर्ल. क्या बना? गर्ल. जी का फोनिक साउंड क्या निकल रहा है? ग. देखिए ध्यान से बोलिए. गर्ल. जोर से बोलिए तो आपको सुनाई देगा. गर्ल. क्या निकला जी का फोनिक साउंड? ग. गर्ल. ओके? अब देखिए गर्ल्स मीन क्या होता है? लड़की. है ना? अब देखिए, लिखिए नेक्स्ट. लिखिए जी. यस, लिख लिया. आई. यस, एफ. एफ लिखिए बेटा अपनी नोटबुक में. और टी. टी लिखिए. टी लिख लिया. देखिए अब इसको मेरे साथ पढ़िए. स्टार्ट करें. ग. सॉरी, गिफ्ट. ये क्या है? गिफ्ट. क्या है? गिफ्ट. तो जी का फोनिक साउंड क्या निकल रहा है? गिफ्ट. ओके? गा निकल रहा है ना, तो ये क्या हो गया? गिफ्ट. गिफ्ट मीन्स तोहफा. हिंदी में गिफ्ट को क्या बोलते हैं? तोहफा. किस किस को गिफ्ट लेना पसंद है? यस, मुझे भी बहुत पसंद है गिफ्ट लेना. लिखिए. चलिए नेक्स्ट, नंबर थर्ड. लिखिए जी ओ. ओ लिखिए अपने नोटबुक में बेटा. ए. यस, टी. ओके? जी ए टी. सॉरी, जी ओ ए टी. क्या बना? जी ओ ए टी. गॉट. जी ओ ए टी. गॉट. गॉट. क्या बना? गॉट. ठीक है? गॉट. गॉट मीन्स यस, बकरी. नंबर फोर. नंबर फोर. यस, नंबर फोर लिखिए बेटा. जी. यस, ओ एल डी. ओके? लिखिए
GOLD, क्या बना? GOLD, गोल्ड। गोल्ड, बोलिए गोल्ड, क्या बना? गोल्ड। कलर होता है ना, गोल्डन कलर भी होता है ना, और गोल्ड सोना, सोने को भी क्या बोलते हैं? गोल्ड इंग्लिश में। ओके, अब देखिए नंबर 5। नंबर 5 लिखिए बेटा, लिखिए GSIV, यस, लिख लिया, E, वैन वाला भी लिखना है। ओके, अब देखिए पढ़िए मेरे साथ, गिव, क्या हुआ ये? गिव, गिव मीन्स देना। हम कहते हैं ना किसी को, गिव मी माई नोटबुक, गिव मी माई पेंसिल, है ना, तो गिव मीन्स देना। ओके, एच का फॉनिक साउंड क्या निकला बेटा? यस, एच का फॉनिक साउंड क्या निकला? हा। ठीक है, एच का फॉनिक साउंड क्या होता है? हा। बेटा लिखिए नंबर 1, H E N, लिखिए HEN। अब पढ़िए मेरे साथ, HEN, हैंड, HEN, हैंड। ओके, नंबर 2 लिखिए HAN, यस, D, लिख लिया, HAND, क्या बन गया ये? हैंड, HAND, हैंड, हैंड मीन्स हाथ। ओके, देखिए अब नंबर 3 लिखिए, H, यस, E, यस, L, P। ओके, क्या बन गया ये? HELP, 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 हेल्प, क्या बन गया ये? हेल्प। एच का साउंड क्या निकल रहा है? हा निकल रहा है ना। हेल्प, हेल्प मीन्स क्या होता है? किसी की मदद करना। ओके, अब लिखिए नंबर 4, लिखिए H, यस, O, U, यस, S, E। ओके, लिख लिया HOUSE। देखिए मेरे साथ पढ़िए, इसको मिला के क्या बना ये? हाउस, क्या बना? हाउस। एच का साउंड क्या निकल रहा है? हा। हाउस, क्या बना? हाउस, क्या बना? हाउस, हाउस मीन्स घर। यस, अब देखिए, लिखिए नंबर 5, H O R, यस, S E, लिख लिया, HORSE। क्या बना ये? पढ़िए मेरे साथ, हॉर्स, क्या बना? हॉर्स। देखिए दोनों स्पेलिंग बहुत ज्यादा सेम है ना, केवल यहाँ यू आ रहा है हाउस में और नीचे आर आ रहा है हॉर्स में। ओके, देखिए हॉर्स, बोलिए मेरे साथ, हॉर्स। एच का साउंड क्या निकल रहा है? हाँ निकल रहा है ना, हॉर्स। ओके, अब हॉर्स मीन्स घोड़ा। देखिए अब हम लोग क्या करेंगे? रिवीजन करेंगे। ओके, चलिए स्टार्ट करें। पहले हम लोगों ने किसका फॉनिक साउंड किया था? जी का। ओके, तो स्टार्ट करिए। जी का नंबर 1, GIRL, गर्ल। क्या हुआ ये? गर्ल। ओके, गर्ल मीन्स लड़की। ओके, नंबर 2, GIFT, गिफ्ट। जी में क्या निकल रहा है? गा निकल रहा है ना, गिफ्ट। ओके, गिफ्ट मीन्स तोहफा। नंबर 3, GOAT, गॉट, गॉट। ओके, नंबर 4, GIVE, गिव। क्या हुआ? गिव। ओके, नंबर 4, GOLD,
hen. Hen means मुर्गी. Number second, HAND. HAND, hand. Okay. ये क्या बन गया? Hand. Hand means हाथ. Number third, HELP. HELP, help. क्या बन गया ये? Help. Help करना, मदद करना. Okay. Number four, HOUSE. HOUSE क्या बन गया? House. क्या बन गया? House. House means घर. Number five, HORSE. HORSE क्या बन गया? Horse. Horse means घोड़ा. ओके, ये आप लोग का होमवर्क था ना. अब आप लोग क्या ये हम लोगों ने रिवीजन करा. अब आप लोग का होमवर्क क्या है? क्या है आप लोग का होमवर्क? आप लोग 5 G के फोनिक साउंड और H के. ओके, 5 आप दोनों के फोनिक साउंड अपनी नोटबुक में लिखिए. अपना होमवर्क करिएगा. ओके, बाय बाय. सी यू नेक्स्ट क्लास. My dear students, hope you enjoyed the class, and now it's time to complete our work. My dear children, complete video class work in your English notebook in very neat and clean handwriting. Okay, my dear students, bye-bye, take care. See you in the next class with some interesting topic. Stay at home, stay safe. God bless you.